Welcome to Meenakshi Tutorial. I will teach you the today's topic, Coal and Petroleum, Chapter 5, Class 8, NCERT Science. So today we are going to discuss these contents under the chapter number 5, Coal and Petroleum. First, classification of resources. Second, formation and uses of coal. Third, products of coal. A. Properties and uses of coke. B. Properties and uses of coal tar. C. Properties and uses of coal gas. Fourth, formation and refining of petroleum. And the last one, or a fifth one, is natural gas. Let's start explaining the chapter number 5, Coal and Petroleum. The first topic is classification of resources. Resources is the source or supply from which we can benefit in some way. Resources एक source होता है, स्रोत होता है, जिसमें आपका एक supply का form है, जिससे आपको benefit होता है. किसी ना किसी तरीके से वो आपके benefit के लिए होता है, उसको हम resource बोलते हैं. Resources are of two types. The first one is natural resources, second one is man-made resources. Natural resources is something we can obtain from nature, such as wind, soil, water and air. Natural resources वो resources हैं जो कि हमें nature से मिले हैं. Example हैं wind, soil, water and air. Man-made resources is something made by human for their consumption. They are not available naturally. Man-made resources वो resources हैं जो कि human ने बनाए हैं अपने consumption के लिए, use के लिए, and ये naturally available नहीं हैं. Then natural resources are classified into two types: inexhaustible natural resources, exhaustible natural resources. Inexhaustible natural resources, these are the resources that occur naturally and are unlimited in nature, are called inexhaustible natural resources. Inexhaustible natural resources वो resources हैं जो कि आपके nature में naturally मिलते हैं and unlimited quantity में हैं. They do not get exhausted by human activity such as air and sunlight. ये जो एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो एग्जॉस्टेड नहीं होंगे, कभी खत्म नहीं होंगे ह्यूमन एक्टिविटीज से. और इसमें आते क्या क्या हैं एग्जांपल्स, एयर एंड सनलाइट. एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज द रिसोर्सेज दैट ऑकर नेचुरली बट आर लिमिटेड इन नेचर आर कॉल्ड एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज. एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज में वो रिसोर्सेज आते हैं, नेचुरली मिलते हैं, बट दे आर प्रेजेंट इन लिमिटेड क्वांटिटी. ये लिमिटेड क्वांटिटी में नेचर में प्रेजेंट हैं. दीज रिसोर्सेज कैन गेट एग्जॉस्टेड बाय ह्यूमन एक्टिविटीज एंड माइट डिसअपीयर ऑल टुगेदर और टेक हंड्रेड एंड थाउजेंड्स ऑफ ईयर टू रिप्लेनिश. ठीक है, ये जो रिसोर्सेज होते हैं वो ह्यूमन एक्टिविटी से खत्म हो जाते हैं, एग्जॉस्टेड हो जाते हैं और डिसअपीयर हो जाते हैं, मतलब आपको नजर ही नहीं आएंगे. एंड देन उसके बाद हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ ईयर उसको लग जाता है उसको दोबारा फॉर्मेशन करने में. फॉर एग्जाम्पल फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ, मिनरल्स, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस एसेट्रा. तो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज. कीप रिमेम्बर इन माइंड दैट रिसोर्सेज आर ऑफ टू टाइप, नेचुरल रिसोर्सेज, मैन मेड रिसोर्सेज. द रिसोर्सेज विच आर ऑब्टेन फ्रॉम नेचर आर कॉल्ड नेचुरल रिसोर्सेज. एग्जाम्पल वॉटर, एयर, सॉइल, विंड. मैन मेड रिसोर्सेज, अ मैन मेड रिसोर्सेज इज अ रिसोर्सेज विच is not naturally obtained but made by human for their consumption are called man-made resources. Natural resources are of two type, inexhaustible natural resources and exhaustible natural resources. The type of natural resources which occur naturally and are unlimited in nature
are called inexhaustible natural resources. Examples are air and sunlight. Exhaustible natural resources are the resources that occur naturally but are limited in nature are called exhaustible natural resources. For examples, minerals, wildlife, forest, petroleum, natural gas, etc. Coal, petroleum and natural gas are exhaustible natural resources. They are also called fossil fuels. अब जो coal है, petroleum है, natural gas है, ये exhaustible natural resources के अंदर आता है और इसको हम fossil fuels भी बोलते हैं. Because fossil fuels are the fuels that are formed by fossils or a dead remains of living organisms. अब exhaustible natural resources को हम fossil fuels इसलिए बोलते हैं कि जो fossil fuels एक type के fuels हैं जो कि आपके fossils से मिलते हैं, जो आपके living organisms हैं, plants हैं and animals हैं, उनके जो dead remains होते हैं उससे आपको मिलते हैं. The first one is in coal. It is in hard as a stone and in black in color. ये स्टोन के जैसे हार्ड होता है कोल और ब्लैक कलर का होता है. When heated in air, coal burns and produce mainly carbon dioxide gas. जब उसको हम हीट करते हैं एयर के प्रेजेंस में तो कोल बर्न होता है और मेनली कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस करता है. अब फॉर्मेशन कैसे होता है कोल का? द फॉर्मेशन ऑफ कोल. First, due to natural processes like flooding, the dense forest got buried under the soil. अब कोई भी natural process के कारण आपका flooding हो सकता है. Flood मतलब बाढ़ आने के कारण आपका जो dense forest है, हरा भरा जो जंगल है, वो buried हो जाता है, soil के नीचे दब जाता है. Second, under high temperature and high pressure, dead plants got slowly converted to coal. और सॉइल के नीचे बरीड होने के बाद हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर के कारण जो डेड प्लांट्स हैं वो स्लोली आपके कोल में कन्वर्ट हो जाते हैं, बदल जाते हैं. थर्ड, एज कोल कंटेन्स मेनली कार्बन, द स्लो प्रोसेस ऑफ कन्वर्शन ऑफ डेड वेजिटेशन इनटू कोल इज नोन एज कार्बोनाइजेशन. अब आप लोगों को पता है जो कोल है उसमें मेनली कार्बन प्रेजेंट होता है और ये एक स्लो प्रोसेस है जिसमें आपका डेड जो वेजिटेशन है, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, रिमेन्स जो हैं आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, वो स्लोली आपके कोल में कन्वर्ट हो जाते हैं. इसको हम बोलते हैं कार्बोनाइजेशन. सिंस इट वॉज फॉर्म्ड फ्रॉम द रिमेन्स ऑफ वेजिटेशन द कोल इज ऑल्सो कॉल्ड इन फॉसिल फ्यूल्स. क्योंकि ये आपके जो वेजिटेशन है उसके रिमेन से बनता है, मतलब प्लांट के रिमेन से बनता है, इसलिए हम इसको फॉसिल फ्यूल्स भी बोलते हैं. यूजेस ऑफ कोल. व्हाट आर द यूजेस ऑफ कोल? फर्स्ट, कोल इज अ वन ऑफ द फ्यूल यूज्ड टू कुक फूड. कोल एक फ्यूल है जो कि आपके घर में खाना बनाने के लिए भी काम आता है. सेकेंड, इट इज यूज इन रेलवे इंजन टू प्रोड्यूस स्टीम टू रन द इंजन. ये रेलवे इंजन में पहले यूज किया जाता था. जो रेलवे में जो आपकी ट्रेन होती थी वो आपके कोल की हेल्प से रन करती थी, चलती थी. थर्ड, इट इज ऑल्सो यूज इन थर्मल पावर प्लांट टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए भी हम कोल यूज करते हैं. फोर्थ, कोल इज processed in industry to get some useful product such as coke, coal tar and coal gas. अब coal को industry में process किया जाता है, उसमें changes किए जाते हैं, उसके कुछ products निकाले जाते हैं. First है आपको coke, second है coal tar and third है coal gas. अब products of coal. The first product is coke. What is the properties of coke? It is tough, porous and black substance. जो कोल है वो टफ है मतलब हार्ड है, पोरस है मतलब उसमें पोर्स प्रेजेंट है, एंड ब्लैक सब्सटेंस मतलब ये ब्लैक कलर का है. सेकेंड, इट इज ऑलमोस्ट प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन. ये आपका ऑलमोस्ट प्योर फॉर्म है किसका? कार्बन का. यूजेस ऑफ कोल. इट इज यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील एंड इन एक्सट्रैक्शन ऑफ मैनी मेटल्स. जो कोल का यूज है कि ये स्टील के मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है और अनादर जो मेटल है उसके एक्सट्रैक्शन के लिए भी हम कोल यूज करते हैं. सेकेंड प्रोडक्ट ऑफ कोल इज कोल टार.
Properties of coal tar. First, it is black, thick liquid with unpleasant smell. ये एक ब्लैक कलर का थिक लिक्विड होता है और इसमें अनप्लीजेंट स्मेल होती है, मतलब जो स्मेल आपको अच्छी नहीं लगती उसको अनप्लीजेंट स्मेल बोलते हैं। सेकेंड, इट इज अ मिक्सचर ऑफ अबाउट 200 सब्सटेंसेस। ये 200 सब्सटेंस का मिक्सचर्स होते हैं। Uses of coal tar. First, the product obtained from coal tar are used as a starting material for manufacturing various substances used in everyday life and in industries like synthetic dyes, drugs, paints, perfumes, plastics, photographic material, roofing materials. अब ये जो प्रोडक्ट ऑप्टेन होते हैं कोल टार से, वो बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग मटेरियल का इंडस्ट्रीज में एवरीडे लाइफ में एक स्टार्टिंग मटेरियल होता है, जहां से हम ये सब चीजें बनाना स्टार्ट करते हैं। कौन कौन सी थिंग्स हैं? सिंथेटिक डाइस, ड्रग्स, पेंट्स, परफ्यूम्स, प्लास्टिक्स, फोटोग्राफिक मटेरियल, रूफिंग मटेरियल, ये सब हमें किससे मिलते हैं? कोल टार से। सेकेंड, Naphthalene ball used to repel moth and other insects are also obtained from coal tar. हमें coal tar से naphthalene balls भी मिली हुई है। Naphthalene balls को हम cloths में रखते हैं जिससे उसे कोई insect ना लगे और moth से उसको दूर रखने के लिए mainly इनको rainy season में use किया जाता है, naphthalene balls को। Third product of coal is coal gas. It is obtained during the processing of coal to obtain coke. जब ये coal gas कब obtain होती है? जब आप coal की processing करते हैं coke को obtain करने के लिए, तो आपको coal gas मिलती है। Uses of coal gas. It is used as a fuel in many industries situated near the coal processing plants. जो आपके coal processing plants होते हैं, जहाँ पे coal का process किया जाता है coke को obtain करने के लिए, वहाँ के आसपास की many जो industries होती है वो coal gas को as a fuel use करती हैं। Second is a petroleum. Petroleum and diesels are obtained from the natural resources called petroleum. अब जो पेट्रोल और डीजल है वो हमें कहाँ से मिलता है? नेचुरल रिसोर्स से, जिसको हम बोलते हैं पेट्रोलियम। द वर्ड पेट्रोलियम इज डिराइव फ्रॉम पेट्रा रॉक्स एंड ओलियम ऑयल एज इट्स माइंड फ्रॉम बिटवीन द रॉक्स अंडर द अर्थ। जो पेट्रोलियम है दो वर्ड से डिराइव है। पेट्रा मीन्स होता है रॉक्स, मतलब पत्थर, एंड ओलियम मीन्स होता है ऑयल, और इसको हम रॉक्स के मतलब अर्थ के अंदर जमीन के नीचे जो रॉक्स होते हैं उसके उससे हम माइन करते हैं, निकालते हैं, इसलिए इसको हम पेट्रोलियम बोलते हैं। फॉर्मेशन ऑफ पेट्रोलियम। पेट्रोलियम कैसे बनता है? पेट्रोलियम वॉज फॉर्म्ड फ्रॉम द डेड ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन अ सी। अब याद रखेंगे जो कोल है वो आपका बनता है डेड वेजिटेशंस के जो रिमेन्स होते हैं उससे, प्लांट से। अब पेट्रोल जो है वो डेड ऑर्गेनिज्म से बनता है जो आपके सी में रहते हैं। डेड बॉडीज सेटल एट द बॉटम ऑफ द सी एंड गॉट कवर्ड विद लेयर ऑफ सैंड एंड क्ले। जो डेड बॉडीज जो होती हैं एनिमल्स की, वो सी के बॉटम में जाके, सी के नीचे जाके सेटल हो जाती हैं, जम जाती हैं और धीमे धीमे सैंड एंड क्ले की लेयर से कवर हो जाते हैं। ओवर मिलियंस ऑफ ईयर्स अब्सेंस ऑफ एयर, हाई टेम्परेचर एंड हाई प्रेशर। बहुत सारे सालों के बाद जब एयर के अब्सेंस में, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर के प्रेजेंस में जो डेड ऑर्गेनिजम्स हैं वो ट्रांसफर हो जाते हैं, ट्रांसफॉर्म्ड हो जाते हैं नेचुरल गैस एंड पेट्रोलियम में। ओके, तो यहाँ याद रखेंगे जो डेड ऑर्गेनिजम्स सी में रहते हैं वो धीमे धीमे डेड होने के बाद बरीड हो जाते हैं, सेटल डाउन हो जाते हैं सी के बॉटम में, और वहाँ पे वो सैंड और क्ले से कवर्ड हो जाते हैं, और बहुत सालों के बाद एयर की अब्सेंस में और हाई टेम्परेचर के प्रेजेंस में और हाई प्रेशर के प्रेजेंस में ये डेड ऑर्गेनिजम्स आपके पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं। रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोलियम। इट इज एन डार्क ऑयली लिक्विड विथ एन अनप्लीजेंट ऑडर। जो पेट्रोलियम है
एक डार्क ऑयली लिक्विड है जिसकी अनप्लीजेंट ऑर्डर होती है। अनप्लीजेंट ऑर्डर मीन्स जो ऑर्डर जो कि आपको प्लीजेंट नहीं लगती है, अच्छी नहीं लगती, उसको हम बोलते हैं अनप्लीजेंट ऑर्डर। थर्ड पॉइंट, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, पैराफिन वैक्स, लुब्रिकेटिंग ऑयल, पेट्रोलियम गैस आर द प्रोडक्ट ऑफ पेट्रोलियम। अब आपका जो पेट्रोल है, डीजल है, केरोसिन है, पैराफिन वैक्स है, लुब्रिकेटिंग ऑयल है, ये सब आपको पेट्रोलियम के प्रोडक्ट हैं। द प्रोसेस ऑफ सेपरेटिंग वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ पेट्रोलियम इज नोन एज रिफाइनिंग। इट इज कैरिड आउट इन पेट्रोलियम रिफाइनरी। अब आपको जैसे ही हम पेट्रोलियम अर्थ से निकालते हैं, माइन कर लेते हैं, उसके बाद हम उसको पेट्रोलियम रिफाइनरी इंडस्ट्री होती है वहाँ पे सेंड करते हैं, जहाँ पे पेट्रोलियम के जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं उसको अलग अलग किया जाता है, सेपरेट किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं रिफाइनिंग। अब कॉन्स्टिट्यूएंट कौन कौन से होते हैं पेट्रोलियम के और उसके वेरियस यूसेस क्या हैं। फर्स्ट, पेट्रोलियम गैस इन लिक्विड फॉर्म, जिसको हम एलपीजी बोलते हैं, एंड द फुल फॉर्म ऑफ एलपीजी इज लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, यूजेस फ्यूल फॉर होम एंड इंडस्ट्रीज। ये आपको इंडस्ट्रीज और होम में एज एन फ्यूल यूज किया जाता है। सेकेंड इज पेट्रोल, मोटर फ्यूल, एविएशन फ्यूल, सॉल्वेंट फॉर ड्राई क्लीनिंग। आपको पता है ये फ्यूल एज एन फ्यूल यूज किया जाता है फॉर द व्हीकल्स के लिए। थर्ड वन इज केरोसिन, केरोसिन इज ऑल्सो अ प्रोडक्ट ऑब्टेन फ्रॉम अ पेट्रोलियम, यूजेस फ्यूल फॉर स्टोव्स, लैम्प्स एंड फॉर जेट एयरक्राफ्ट जो रहते हैं वो किससे चलते हैं आपके, केरोसिन से। फोर्थ वन इज डीजल, डीजल यूजेस फ्यूल फॉर हैवी मोटर व्हीकल्स, इलेक्ट्रिक जनरेटर्स आपके किससे चलते हैं, डीजल से। फिफ्थ वन इज लुब्रिकेटिंग ऑयल, लुब्रिकेटिंग ऑयल आपके लुब्रिकेशंस के लिए होता है, जिसमें आपके जो व्हीकल्स होते हैं उनमें लुब्रिकेटिंग ऑयल यूज किया जाता है, जिससे आपका जो फ्रिक्शन है वो कम लग सके और आपका जो व्हीकल है वो इजिली रन कर सके, स्मूथली चल सके। सिक्स्थ वन इज पैराफिन वैक्स, ऑइंटमेंट, कैंडल, वैसलीन आर प्रिपेयर फ्रॉम द पैराफिन वैक्स। ब्यूटुमिन, पेंट्स, रोड सर्फेसिंग, रोड सर्फेसिंग मतलब जो रोड को चिकना करने के लिए हम जो प्रोडक्ट यूज करते हैं उसको बोलते हैं बिटुमिन, एंड बिटुमिन इज ऑल्सो ऑब्टेन फ्रॉम द पेट्रोलियम। थर्ड वन इज नेचुरल गैस, नेचुरल गैस इज फॉर्म्ड फ्रॉम डेड ऑर्गेनिजम्स विच डिकम्पोज इन द एब्सेंस ऑफ एयर अंडर कंडीशन ऑफ हाई टेम्परेचर एंड हाई प्रेशर। नेचुरल गैस भी आपके डेड ऑर्गेनिज्म से ही बनती हैं, जो कि डिकम्पोज हो जाते हैं, डिकम्पोज मतलब सड़ जाते हैं एयर की अब्सेंस में, क्योंकि वहां पे हाई प्रेशर है और हाई टेम्परेचर है। फर्स्ट पॉइंट, इट इज स्टोर अंडर हाई प्रेशर एज कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। अब इसको हम कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के फॉर्म में, जिसको हम सीएनजी बोलते हैं, हाई प्रेशर फॉर्म में इसको हम स्टोर करते हैं नेचुरल गैस को। इट इज यूज्ड एज एन फ्यूल फॉर अ व्हीकल्स बिकॉज इट इज एन क्लीनर फ्यूल, लेस पॉल्यूटिंग एज कम्पेयर टू पेट्रोल एंड डीजल। अब आपका जो व्हीकल्स के लिए फ्यूल के फॉर्म में नेचुरल गैस को यूज किया जाता है, सीएनजी को, और इट इज एन बेस्ट फ्यूल, इसको बेस्ट फ्यूल किया जाता है क्योंकि ये क्लीनर फ्यूल है, लेस पॉल्यूशन कॉज करता है पेट्रोल एंड डीजल के कंपैरिजन में, क्योंकि जब हम पेट्रोल और डीजल को बर्न करते हैं तो कार्बन के अनबर्न पार्टिकल्स जनरेट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, और वो आपके एनवायरनमेंट में जाके पॉल्यूशन कॉज करते हैं, और सीएनजी में कार्बन के अनबर्न पार्टिकल्स बर्निंग के दौरान नहीं निकलते हैं, इसलिए ये लेस पॉल्यूटिंग होता है। हियर आई कैन एक्सप्लेन ऑल द कंटेंट ऑफ चैप्टर 5 कोल एंड पेट्रोलियम। इफ यू लाइक द कंटेंट एंड एक्सप्लेनेशन, प्लीज लाइक, कमेंट योर डाउट्स एंड सब्सक्राइब माई चैनल मीनाक्षी ट्यूटोरियल। लेट्स लर्न साइंस विद पूजा। कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग।